ये है मारुति वैगन आर। और इसमें जो आवाज़ आती है राइट साइड में, खड़खड़ खड़खड़ आवाज़ आती है। थोड़े से भी पत्थर या छोटा सी गिट्टी विट्टी आ जाए तो आपने भी अनुभव किया होगा। वैगन आर की सीरीज़ में 2012-13 के आसपास के जो मॉडल्स हैं। और ये बेसिकली कैलीपर पिन की आवाज़ आती है। कैलीपर पिन अगर चेंज करवाएंगे तो आवाज़ दूर हो जाती है, लेकिन मैंने कैलीपर पिन भी चेंज करवाई, उसके बावजूद कुछ समय बाद फिर से आवाज़ आना शुरू हो गई। तो मुझे लग रहा है कैलीपर पिन जिस जगह लगती है, जिसे कैलीपर कैरियर या कैलीपर हैंगर बोलते हैं, वो मुझे चेंज करना पड़ेगा, जो कि 850 के आसपास आता है। लेकिन MG की शॉप में, MGP की शॉप में यानी मारुति की शॉप में पूरा सेट आता है 2200 या 2300 का आता है। तो देखते हैं अभी। अब मैं मैकेनिक के पास लाया हूँ, इसके पहले तो मैं खुद घर में कर रहा था। ये कैलीपर पिन है। इसमें टाइम पे ग्रीसिंग करना बहुत अधिक ज़रूरी है। क्या नाम है यार तुम्हारा? ओम ठाकुर। ओम। ये कैलीपर ठीक है इधर का, है ना? इधर का सही है। ऊपर वाले में चाल ज़्यादा है ना। हाँ ना, मैं तो उसमें वो भी लगाया था थोड़ा टेफ्लॉन। टेफ्लॉन। हाँ, ये कैलीपर कैरियर है ना? हैंगर बोलते हैं इसको, कैलीपर हैंगर, है ना? कैरियर भी बोलते हैं। इसको भी चेंज करने से जो आवाज़ आती है अलग से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। क्योंकि होता है कि कैलीपर पिन जो है वहाँ पे उसका एरिया थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, जिसके कारण वो टकराती है। और इस चीज़ से बचने के लिए टाइम टू टाइम आप अपने कैलीपर पिन में ग्रीसिंग करते रहिए या करवाते रहिए किसी मैकेनिक से। ये ब्रेक पैड फिट कर रहे हैं इसमें। इस तरफ की कैलीपर पिन में भी ग्रीसिंग करवा रहे हैं। आवाज़ तो नहीं आती, फिर भी ग्रीसिंग अब खुली रही तो ग्रीसिंग करवा ही लेते हैं, ताकि फ्यूचर में जो प्रॉब्लम्स आ सकती हैं वो ना आए। ये कैलीपर पिन खुलती कैसे है देख लीजिए आप एक बार। 2 नट रहते हैं। 12 नंबर का पाना लगता है ना? 12 नंबर। हाँ, देख कर याद है, 12 नंबर का पाना लगता है। इसी प्रकार एक नट नीचे भी रहता है, उसको भी खोल लीजिए। ग्रीसिंग करने के पहले आप जहाँ कैलीपर पिन फंसती है उसको साफ़ कर लीजिए इस तरीके से कपड़े से, ताकि पुरानी ग्रीस जो जल गई या पिघल गई वो निकल जाए। एक स्क्रू ड्राइवर में थोड़ा सा कपड़ा लगा के देखिए कितनी काली ग्रीस निकल रही पूरी। इधर भी टेफ्लॉन लगी थी क्या? पहले लगा। लगाया था, लग रहा है पहले। और एक और तरीका है कि कैलीपर पिन में आप अगर थोड़ा सा टेफ्लॉन टिपिंग कर देंगे तब भी वो गैप जो है कम हो जाता है और बहुत हद तक आवाज़ जो है
बंद हो जाती है। तो चलिए टेफ्लॉन कोटिंग करके देखते हैं हम।